आपने कभी सोचा है कि कुछ लोग सोते समय खर्राटे क्यों लेते हैं? नॉर्मली जब हम सांस लेते हैं तो हवा हमारी नाक से होते हुए छाती तक जाती है। अब होता क्या है कि जब हम जगे होते हैं तब हमारे शरीर का हर एक मसल अच्छे से काम कर रहा होता है, कोई भी रिलैक्स कंडीशन में नहीं होता है। पर जब हम सोते हैं तो हम रिलैक्स हो जाते हैं, मतलब गले के भी मसल रिलैक्स हो जाते हैं। इसकी वजह से जहाँ हवा जाती है वो जगह थोड़ी सिकुड़ जाएगी। अब होता ये है कि जब हवा अंदर आएगी तो वो जगह कम होने की वजह से यहाँ प्रेशर बनाएगी और प्रेशर की वजह से ये मसल दूर दूर वाइब्रेट होने लगेगा और फिर इंजन चालू हो जाती है।